सूखी हुई जमीन पर तेज आंधी चल रही थी। एक बूढ़ा किसान रास्ते से गुजरते हुए गलती से अपनी थैली से एक आम का बीज गिरा गया। बीज मिट्टी में दब गया और कुछ दिनों बाद एक नन्हा सा अंकुर निकल आया। लेकिन ज्यादा गर्मी के कारण पौधा मुरझाने लगा। तभी एक छोटी सी चिड़िया में थोड़ा सा पानी लाकर उस पौधे पर डालती रही। लेते और वही पेड़ उनका सुरक्षित घर बन गया। लेकिन एक दिन अचानक तेज आंधी चली और वह पेड़ जोर से टूटकर गिर पड़ा। अपना घर उजड़ते देख चिड़िया फूट फूट कर रोने लगी।